दोस्तों, आपको तो पता ही होगा, मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने से कई सारे बच्चों की मौत हो गई है। अब जाके कुंभकर्ण के नीच से सरकार जागी है और उसने एक एडवाइजरी जारी किया है कि 2 साल से कम एज के बच्चों को कफ सिरप न दिया जाए। अगर आप भी मेडिकल स्टोर से या अपने मन से बच्चों को कफ सिरप देते हैं जिसकी एज 2 साल से कम है तो ऐसा न करें। बहुत ज़रूरी हो तो डॉक्टर से परामर्श लें। डॉक्टर की सलाह पर ही बच्चों को कोई दवा दें जिससे उनके साथ इस तरह की कोई घटना न घट सके।